ये देखो प्यारी सी है और यहाँ पे चल रही है घमासान टाइपिंग। चलिए 1 मिनट शेष, तो देखते हैं कौन फर्स्ट सबसे अच्छी स्पीड आने वाली है किसकी। चलो इनकी आई है 18 वर्ड पर मिनट, इनने तो काट दी। इनकी 23 वर्ड पर मिनट, इसकी अभी आई ही नहीं है काजल की। इसकी 17, इसकी 20, 32, 32। क्या बात है लक्ष्मण जी, तुम्हारी तो लाल हो गई है घंटी। 23, वाह यार, नया बंदा, इसने भी भोपाल मचा दिया। 14, 3 से कम है। क्या मिला? इसकी 39, क्या बात है। तो जोरदार तालियां तो भाई साहब के लिए।